जिसे करेला पसंद नहीं है ना, ये रेसिपी उसके साथ शेयर करो। और आपको करेला पसंद हो ना हो, पर आपको ये रेसिपी जरूर पसंद आने वाला है। पहले तो हमें करेला को काट लेना है कुछ इस तरह से। फिर ये जो इसका बीच वाला हिस्सा है ना, इसे भी काट के हटा देंगे। फिर इसके बाद मैं नमक डाल दे रहा हूँ इसमें। पहले तो सिर्फ नमक डाल के इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। और नमक डालने के बाद हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए साइड में रख देना, ताकि इसका पानी निकल जाए। फिर इसके बाद मैं डाल दे रहा हूँ जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और अमचूर पाउडर। थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल दिया है। साथ में 1 बड़ा चम्मच बेसन, 1 बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर। फिर इसे ना मैंने मिक्स कर लिया है। अब पैन में डाल दिया मैंने 2 से 3 बड़े चम्मच तेल। और जैसे तेल गर्म हो जाए, मैंने इसमें करेले भी डाल दिए हैं। इसे हमें लो फ्लेम पर अलट पलट कर दोनों साइड से पका लेना है। और पकने के बाद